प्रॉब्लम हो गई थी ना कि हमारा ये कॉकटेल है ना, इसका एक पीस जो है इसका मेल वहाँ उड़ गया था, तो अभी जो है वो इधर ही कहीं घूम रहा है। मैंने इसलिए जो है इसको यहाँ पर रख दिया है ताकि इसको चिल्ला के बुलाए, और यहाँ दाना रखा है ताकि ये अंदर घुसे और फिर हम इसको लगा देंगे। बट वो अभी दिख नहीं रहा है, वो यहीं कहीं से अभी गया था, मैंने उसे देखा था, वो पहले पेड़ की तरफ गया था, फिर इधर से यहाँ उड़ा, और अभी जब ये चिल्ला रही है ना तो वो खुद इसके पास आ रहा है। तो उम्मीद करता हूँ यार कि वो आ जाए। यार मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है, एकदम टेंशन में आ गया हूँ मैं कि यार मेरा इतने मेहनत से उसे पाला था यार, उससे दिल लगा हुआ था, और देखिए वो कैसे मुझे छोड़ के चले गया। तो वो अभी यहाँ पर आएगा, ये इसको चिल्ला कर बुलाएगी, वो अगर यहाँ पर बैठेगा तो हम लोग इसका केज का दरवाज़ा बंद कर देंगे। तो ये मेरा कुछ छोटा सा प्लान है या ट्रैप आप कह सकते हैं, जिसकी मदद से हम उसको इंशाल्लाह पकड़ लेंगे। देखा जो येलो पार्ट आता है ना, वो हम हमारी बर्ड को दे रहे हैं आज, और उसमें दे रहे हैं ग्रीन वेजिटेबल के अंदर थोड़ी सी मेथी की भाजी, जिससे हमारी बर्ड्स फुल हेल्दी हो जाएगी, और अंडे के उससे जो है ना वाइट मतलब पीलक पीलक को क्या बोलते हैं, यक, हाँ यक, जो भी हो, तो उससे जो है इनको मिलेगा प्रोटीन। तो चलो भाई एंजॉय करो। और इसके इतना हिस्सा हम लोगों ने हमारी कॉकटेल के लिए रखा है, जो कि इन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए इसको बिना टाइम वेस्ट करे डाल देते हैं, और उसके बाद चलते हैं हमारे ऊपर। गुड मॉर्निंग रानी, मेरी बलसा बलसा, देखो तुम लोगों के लिए लेकर आया हूँ इतनी प्यारी प्यारी वेजिटेबल्स। अच्छा हाँ भाई, तुम्हारे लिए भी लेके आया हूँ। तो चलो पहले मैं इनको यहाँ डाल देता हूँ। इसमें से जो लोग जितना खाएंगे ना, उसके बाद हम लोग कर देंगे हमारी बर्ड्स को भी रिलीज़, ताकि वो भी इसको खा पाए। मेरी सांस फूल गई यार। और हमारी ये देखो, हे क्या हाल चाल है तुम्हारे, क्या हाल चाल है, ठीक हो? सो हाय, मैं हूं उमेर, और मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं अपना यूट्यूब चैनल पैराडाइज ऑफ पेट्स के अंदर। तो हमारा मकसद आप सभी को एंटरटेन करना है, तो अगर हमारी इंटरटेनमेंट आप पूरा कर पाओ, सॉरी आपका एंटरटेनमेंट अगर हम पूरा कर पाए, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना। और हमारा टारगेट है 100 लाइक्स का, तो आप लोग बिना टाइम वेस्ट करे 100 लाइक्स करो। उसके बाद जो आप बोलोगे कमेंट में, वो नेक्स्ट एनिमल मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा। तो चलिए आज की व्लॉगिंग को हम स्टार्ट करते हैं। पर्दे में रहने दो, पर्दा ना हटाओ, पर्दा जो उठ गया तो आ जाओ बाहर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहाँ है एक और, कहाँ है मुझको, अरे कहाँ सो रहा है, ए कहाँ सो रहा है? तो ये मम्मा कहाँ है बेटा? इसकी मम्मा हो गई है गायब, वो पता नहीं कहाँ की आ रही है, यहाँ कहीं निकल जा रही है, इतने से होल में से निकल जाती है। अरे केट, पता नहीं केट है कि चूहा है ये। भाई लोग क्या हाल चाल है, ठीक ठाक हो? अभी कल क्या हुआ था कि हमारे पास हो गई थी डाइट खत्म, तो हम लोगों ने आधे पिजन्स को इसके अंदर रह दिया था और आधे को जो है रिलीज़ कर दिया था। बट आज जो है सुबह सुबह जाकर हम लोग हमारी डाइट को लेकर आ गए। ए यार तू चुपचाप बैठ जाया कर। तो उसके बाद जो है हम लोग सब क्या कर लेते हैं, हमारी डाइट को पहले रख लेते हैं कंटेनर में, उसके बाद हम इन सबको डाइट डालने वाले हैं। तो अभी तो हमारे सारे बर्ड्स माशाल्लाह हेल्दी है। कुछ बर्ड्स यहाँ नीचे आ गए हैं कि यार हमें डाइट मिलने वाली है, कुछ बर्ड्स वहाँ पर टहल रहे हैं कि हाँ हमें अब डाइट मिलने वाली है। तो चलिए इन लोगों को इंतज़ार नहीं कराते हैं और टाइम वेस्ट करे बगैर देते हैं इन लोगों को डाइट। ब्रीडिंग का मौसम है, इसलिए हम इन्हें चलाने वाले हैं मिक्स फीड, जिसके अंदर गेहूं से लेके तो बाजरा मक्का सब चीज़ है इसके अंदर, देखिए आप। तो अब जो है इसको हम लोग डालेंगे इस कंटेनर के अंदर, और फिर ये हमारा हो जाएगा रिफिल, और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और ये हो जाएगा हमारे एनिमल्स को देने के लायक। तो चलिए इसको डालते हैं, उसके बाद आप लोगों से मिलते हैं। रानी ने पेट तो भर लिया है, लेकिन इसका पेट अब भर गया, तो हम लोग सोच रहे हैं कि हमारी इन हैंड्स को छोड़ देते हैं बाहर, ताकि ये लोग जो बचा हुआ जितना भी रहेगा ना सब लोग खा लेंगे। अरे भाई मेरे पीछे नहीं आना, तुम्हारी डाइट वो पड़ी है, ये मेरे पीछे ही आया करते हैं। तो देखो अब हमारी रानी की नज़र पड़ गई है उस दाने के ऊपर, तो ये चाह रही है कि वो दाना अब ये खाए, बट इसको नहीं देने वाला हूँ, क्योंकि अभी दिया था ना तुम्हें तो लूज़ मोशन लग गए थे। बेटू ऐसी गंदी बात नहीं करते। अब माशाल्लाह देखिए हमारी जो है रानी भी काफ़ी प्यारी हो गई है, और हमारी बलसा, अरे बलसा और वलसा दोनों भी अच्छी हो गई है। इसकी थोड़ी सी हेल्थ थोड़ी सी ख़राब हो गई, क्योंकि इसे लूज़ मोशन लग गए थे ना, तो हम लोगों ने इस तरीके से इसके अंदर बांध दिए थे, जो कहते हैं ना चिंदी हमारे उधर बोलते हैं, चिंदी चोर आता ना, वैसे चिंदी इसके अंदर बांध दिए थे हम लोगों ने। अब आपके इधर क्या कहते हैं मुझे पता नहीं है। तो चलिए अब जो है हमारे कबूतरों को ज़्यादा वेट नहीं कराते, हम लोगों ने इसके अंदर रिफिल कर दिया है। और हमारी जो रानी हमारे पास आ गई थी, तो हम लोग बोला यार पहले इसको जो है मैं इसको भगा दूँ उधर, क्योंकि इसके अंदर मुँह डालेगी ना तो फिर से इसका जो हेल्थ ख़राब हो जाएगा। हमारा पांडा हमारी रानी से डर रहा है। पांडा पांडा बेटे मेरे पांडा, पांडू इधर आओ। पांडा करना इतना अच्छे से खेल रहा था, एक गेंद है उसके अंदर चन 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 करके बजती है, तो उससे जो है ना वो अट्रैक्ट हो रहा था उसकी आवाज़ से, और ऐसा खेल रहा था कि बस पूछो मत। तो हाँ भाई रुक जाओ, को बोल रहा है यार तू तेरी बकौती बनकर और हमारे को फटाफट से डाइट दे, रुक जाओ भाई सब्र करो। जैसे ही अंदर आया हूँ ना मेरे आगे पीछे घूमने लगे, यार नहीं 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 भाई मेरे मुंह पे नहीं मार, नाटो मैं तुमको दे रहा हूँ डाइट इतनी जल्दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये लो, अरे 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 ये लो ये लो ये लो। अरे यार तुम लोग कैसा फेंकते हो यार, गंदी बात है ये, बिल्कुल गंदी बात है तुम्हारी।
ये लो, अच्छा खाओ बाबा, खाओ, ये लो, ठीक है, आराम से खाओ। यार ये इतनी जल्द पटाते ना, इतनी जल्दी करते हैं कि पूछो मत, और इस चक्कर में हमारी डाइट नीचे गिर जाती है। और भैया क्या हाल चाल है हमारे छोटे नवाब के? ए मेरी जान हमारा छोटा नवाब तो अच्छा है। आज फिर से इसको हम लोग बाहर लेके जाएंगे और हमारी कैट के साथ मीटअप कराएंगे। अगर इन दोनों की दोस्ती होगी ना भाई तो मज़ा आ जाएगी देखने का, हमारे ऊपर कंटेंट बड़ा अच्छा आने वाला है तो चलिए, अरे भाई रुको रुको रुको, देखो मुझे देख कर ये कितना ज़्यादा खुश हो जाते, क्योंकि इनको लगता है ना कि मैं इनको डाइट देने वाला हूँ, तो ये पंख फैलाते कि जल्दी से जल्दी से जल्दी से। तो चलिए, इन लोगों को भी टाइम इंतज़ार नहीं कराते और इन लोगों को भी दे देते हैं इनकी डाइट। मैं ले रहा हूँ ज़िंदगी का मज़ा हमारे सारे पेट्स को यहाँ से देखकर, और मैं आराम कर रहा हूँ देखो, और सामने मेरे पास सारे मेरे प्यारे प्यारे पेट्स हैं, और इन्हें देखकर मेरा पूरा स्ट्रेस जो है ना यहाँ से तो यहाँ आ जाता है। तो अगर आप लोग को भी स्ट्रेस फ्री होना है तो इनमें से एक ना एक पेट तो आपके पास रखो। आई नो कि पापा नहीं मानेंगे, बट फिर भी आप लोग रखो। इसमें से कोई भी एक, भले ही आप बर्ड रख लो या कुछ भी रख लो, इसमें एक कुदरती चीज़ ये है कि इन्हें देखने से, इनके साथ टाइम स्पेंड करने से क्या होता है कि स्ट्रेस लेवल पूरा कम हो जाता है। और जब आप ऐसा बैठ के रिलैक्स करोगे ना, हाँ, तो आप लोगों को लगेगा कि नहीं यार भाई, आप सब कुछ भूल जाओगे, अपनी ज़िंदगी के जितने भी टेंशन है ना सब भूल जाओगे, और आपका दिल ऐसा बाग बाग हो जाएगा। और हाँ, इसीलिए तो हम लोग वीडियोस बनाते हैं कि अगर आप लोग नहीं भी अफोर्ड कर पाते तो देखकर एटलीस्ट आप लोग का स्ट्रेस लेवल हो जाए कम। तो इस बात पर भाई 100 मिलियन तो नहीं, हाँ चलो एक दिन इंशाल्लाह 100 मिलियन भी आएगा, बट हाँ 100 लाइक का जो है इस दफ़ा का मेरा टारगेट पूरा करो, ताकि आप लोगों को मैं और प्यारे प्यारे बर्ड्स और दिखा पाऊँ। और आप लोग क्या बोलते हो, मुझे यहाँ पर करवाने कलर, तो आप लोग बताइए, सजेशन दीजिए कि इनमें से कौन सा कलर किधर करवाना चाहिए और कैसा लगाना चाहिए, तो हमारा सेटअप जिससे बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगे। तो अभी तो मैं इसमें जैसे मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ ब्लैक कर लूँगा, और यहाँ जितने ना सब यहाँ पर कुछ अलग सी अपन टेक्सचर देने वाले हैं यहाँ वगैरह, तो सब एकदम बढ़िया कर लेंगे ना, तो फिर हमारा लॉफ्ट भी एकदम बेहतरीन लगने लगेगा और देखने में भी खूबसूरत लगेगा। मेरी बकरी को न जाने इतने नखरे ना कि उसको मैंने इतनी अच्छी डाइट दे रहा हूँ, उसके बाद भी देखो नहीं खा रहा है। इसके अंदर आंवले वगैरह, प्याज वगैरह सब है, लेकिन भाई इसको तो खाना ही नहीं है। तो चलो अब हमारी मुर्गियों की हम लोग दावत कर देते हैं। खुल जा, हटो हटो, इधर से हटो, इधर से हटो, हटो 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 हटो, मेरे को मारा मत करो तुम। ये लो ये लो, हमारी जो हैन है ना, हैनोटा के, ऐसे कि उनको कुछ भी दे दो सब खा जाती है। हमारे पीजेंट्स ने भी उनकी डाइट को खा लिया और अब देखो इधर उधर घूम रहे हैं और ब्रीडिंग की तैयारी कर रहे हैं। भाई फटाफट से ब्रीडिंग करो, तब मज़ा आने वाली है, क्योंकि तुम ऐसे करोगे तो मज़ा नहीं आने वाली। हम लोगों ने इन लोगों को सबको डाइट दे दी, अब हम हो गए फ्री है। इधर उधर भागना नहीं, चलो हटो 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 हटो। आंवले खा रहे हैं आंवले, ए जाना उधर खाना। तू अंदर क्यों आ गई रानी, चल बाहर जा चल। तेरे को बताऊँ मैं क्यों मारी तूने उसको, क्यों मारी? इतनी ज़ोर से चिल्लाया ना, वो पागल हो रही है क्या बिल्कुल ही, बच्चे के ऊपर अटैक कर रही है। हाँ बेटा, कहाँ होगा, किन्ने मारी है बदमाश ने। इसको तो मैं भी बताता हूँ, इसकी जो माँ भी यहीं बैठी है। अबे नीचे क्यों बैठ गई, ऊपर कारपेट पे बैठना। यार पता क्या हुआ कि हमारी जो हुरैन है ना, उसने इसको काट खाया होगा, तो इतनी ज़ोर से चिल्लाया वो, तो मैंने बोला यार क्या हो गया। मैं दौड़ते हुए आया और देखा उसको, तो यार ठीक है चलो। और हाल ये भी मस्ती करते हैं, दिन भर मस्ती करते रहती है। देखो अभी देखो, हमारी रानी कोई हल्की मल्की बकरी नहीं है। देखो तंदूरी रोटी खाती है हमारी रानी। क्यों बेटा, रोज़ खाती हो? देखो अभी ये तंदूरी रोटी और इसके पास गाजर, पता नहीं क्या क्या खा रही है माशाल्लाह हमारी रानी, है ना? क्यों रानी बेटा? और उसकी देखो बलसा भी माशाल्लाह खाती हैं इसके अंदर। हाँ हाँ खाओ खाओ, आराम से खाओ। इसको जो है ना रोज़ मैं लेके आता हूँ तंदूरी रोटी, वहाँ पर मेरे भाई की होटल है, वहाँ से लेके आता हूँ और रोज़ इसे सर्व कर देता हूँ। तो ये अच्छे से शौक से खाती है। देखो ये पालक, मूली, क्या बोलते हैं यार इसको, पत्ता गोभी का पत्ते भी खाती है माशाल्लाह। और ये सब खाते हैं। मज़ा आ रहा है बेटा, मज़ा आ रहा है ना? चलो अच्छा है, मज़े लिए जाओ। मैंने अपने कॉकटेल को जो इतनी मेहनत से पाला था वो उड़ गया है और वो अभी तक के आया भी नहीं है। मुझे उम्मीद सिर्फ यही है कि यार वो आ जाए, बट स्टिल वो नहीं आ सकता क्योंकि वो तो उड़ गया है भाई। तो क्या कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक करिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज़।